Few days back, me and my friends went to a trip to Kaziranga to experience camping, trekking and adventure at the same time. But ye kahani us adventure ki nahi. This story is all about the memories we created in Kaziranga. So in the first day of our journey, we need to travel to Kaziranga. So humne bus liya Guwahati se. So finally we are here. Hum bus mein chadh chuke. Abhi hum log jayenge Kaziranga. Chal footage mat kar. So main footage nahi kha raha. Subah se kuch nahi khaya. Maine socha thoda footage kha lu. Thoda energy aa jaye. Nahi, nahi khaunga. So abhi hum jayenge Kaziranga. Sachi mein breakfast nahi kiya kuch bhi. We just jayenge Kaziranga. Hopefully agar bus kahin pe ruka to breakfast kar lenge. Guys, look at me now. Niga. So yes, see you guys. So अभी हम पहुंच गए जुखला बंदा और यहाँ से पौरा और एक घंटे का सफर है और इतने सफर में गुवाहाटी से यहाँ तक मैं सोया और मैं सोता रहा. So finally we are here in Kaziranga. अब हम हैं कोहरा पे. So my friends are waiting over here. और अभी हम जाएंगे हमारे कैंप साइट पे. So पहले हमने डिसाइड कर लिया कि लंच कर लेते हैं और उसके बाद कैंप साइट में जाते हैं. So we had our lunch in a traditional Assamese pakhar. So अभी जस्ट हम आके यहाँ पे पहुँचे और हमें ये भैया ने आके पिकअप किया है. इधर आइए. आपका नाम क्या था? बिजू भैया ना. हाँ. सो इनके कैंप साइट में हम लोग जाने वाले हैं और उससे पहले हम लोग लंच कर रहे हैं. सो यहाँ पे डबा के खाने वाले हैं व्यस्त थाली. पखर पखर में है. हम लोग पखर में आके खा रहे हैं. पखर पखर नहीं हमें खाए सो बिंदास इधर खा मारू हमें कैंप साइट लेके जाम. So, अभी खाना है और उसके बाद कैंप साइट जाना है. सो सी यू गाइस. नाम तो कृष्णदेव सिंगर. বোকাখাটো মাইকেল বুলি মাতে. তুমি গান গোৱা ন আৰু ৰেপ কৰা? ৰেপ কৰোঁ, গান গাওঁ, ডান্স কৰোঁ. আৰু তোমাৰ ইউটিউবৰ চেনেলৰ নামটো কৈ দিয়া. ইউটিউবৰ চেনেলটোৰ নাম হ'ল কৃষ্ণদেৱ সিংগাৰ. ডু চেক আউট. আৰু আমি কৈ পাকঘৰৰ নামটো কৈ দিয়া. ৰেপটো যোনটো কৈছিলা বোকাখাটলৈ আহিব. বোকাখাটত আহিব, কাজিৰঙা আহিব. কাজিৰঙালৈ আহিলে অসমীয়া খানা খাবলৈ মন গ'লে ভাস্কৰদা পাকঘৰত সোমাই যাব. সোমাবই দেই, নাপাহৰিব. सो हम कैंप साइट आके पहुँच गए और हमारा कैंप साइट है बीजू भाई का. आप तो आपने कैंप साइट कब मतलब बनाया है? कितना साल हो गया आप इसका? इट्स ऑलमोस्ट 2 ईयर्स होगा. लेकिन दिस ईयर वी आर फुल्ली ऑपरेशनल. लास्ट ईयर वी आर नॉट. सो दिस इज अ कैंप साइट हियर वी इट्स. So our tagline goes, it's embrace harmony with nature. So you can see all sides. One side you have the mountains, you have ponds on the other side, and the luscious tea gardens on the other side. So we have, you know, our nature on all sides that we believe. So you can, you know, embrace harmony. That's why we came up with this, you know, tagline. Okay. So its name Enajori now. It's Enajori. It's Enajori. Okay. Yeah. So what does the meaning of Enajori? It means a bonding. It's a single bonding that we share with, you know, the people who come. It's like more of a another version of Atithi Deva Bhava. So it's a bonding. Enajori. This is the area where we gonna stay today. This is our camps. यहाँ पे bonfire होगा आज and we gonna chill here. So यहाँ पे एक झरना भी है बैक साइड में, जगह पानी बहुत कम है और म्यूज़िक वाइब्स बहुत अमेजिंग होंगे यहाँ पे. तो हाँ, अच्छा लगा यहाँ पे आके. यहाँ पे माउंटेन्स है बहुत सारे. सो वी कैन कैंप ओवर डेयर ऑल्सो, बट इट्स टू रिस्की टू कैंप ओवर डेयर. और यहाँ पे जानवर वानवर आते क्या? नहीं आते ना. ये आप पहन के देखो. मफलर है ना. कार्बी मफलर है ना. अच्छा, थैंक यू. सो थोड़ी देर चिल करने के बाद हमने डिसाइड किया कि कैमरा चार्ज कर लेते हैं, क्योंकि सनसेट के बाद जब बॉनफायर का सीन ऑन होने वाला है ना, वो बहुत ही अमेजिंग है.
and this is how we ended our day one in Kaziranga. मॉर्निंग उठने के बाद पहला काम मेरा ये था कि कैंप साइट व्यू करना है, सो मैं निकल गया एक वॉक के लिए। So it's been a day already that we are here and I'm already getting all those good vibes, man. क्या बोलूँ मतलब मुझे लगता है हर किसी को एक ना एक दिन अपनी लाइफ में कैंपिंग करनी चाहिए फ्रेंड्स के साथ अकेले नहीं दोस्त के साथ दोस्तों के साथ अकेले आओगे तो मजा नहीं है यार कल रात बॉनफायर पूरी रात क्या मजे आए यार एक्चुअली हम आए थे चार और हमको और सात आठ लोग मिल गए जो लोग गुवाहाटी से ही है तो हम लोग इतनी जल्दी मतलब बात बात किए और बॉनफायर में इतनी जल्दी फ्रेंडशिप हो गई मतलब ट्रेवलिंग का यही मजा है ट्रेवलिंग का यही मजा है अंशुमान भाई इधर आइए सो वी मेट हिम फॉर द फर्स्ट टाइम यस आई ऑल्सो सी हिम फॉर द फर्स्ट टाइम वो भी हमारे दोस्त बन गए सो ट्रेवलिंग का फन यही है अगर आप कहीं पे ट्रेवल करोगे नए लोगों को मिलोगे और वहाँ पे जो फ्रेंडशिप हो जाएगा ना वो मतलब लॉन्ग लास्टिंग है सो यस ऑलवेज रिमेंबर फ्रेंडशिप ऑलवेज रिमेंबर द बेस्ट फ्रेंड्स यू विल मेक इन योर लाइफ द बेस्टेस्ट वन विल ऑलवेज बी स्ट्रेंजर्स फर्स्ट यस सो नेवर डिनाय टू ट्रैवल नेवर डिनाय टू टॉक टू पीपल टॉक टू न्यू पीपल मेक फ्रेंड्स बी गुड टू एवरीवन एंड एंजॉय द सीनरी अराउंड सब कुछ एंजॉय करो ट्रेकिंग पे जाओ एक्सप्लोर करो डिस्कवर करो दैट्स व्हाट लाइफ इज एंड यू नीड टू लिव इट यस या 100% बात बोला है सो अभी ब्रेकफास्ट करने के बाद आई विल गेट बैक टू यू गाइस और हम लोग का प्लान है सफारी और ट्रैकिंग करने का सो देखते क्या क्या हो सकता है सो ब्रेकफास्ट करने के बाद हम बाहर गए क्योंकि हमारे लिए वेट कर रहे थे दो सफारी एंड वी नीड टू गो टू काजीरंगा नेशनल पार्क बट इन फुल स्वैग सो अभी जस्ट हम क्या काजीरंगा नेशनल पार्क एंटर कर चुके हैं मेरे साथ है अद्रित और बिजू भाई अद्रित और वहाँ पे चुके सो हम एंटर करने के बाद हमको एक राइडर मिला यहाँ पे जो वहाँ पे सो आने के बाद शायद रिटर्निंग टाइम ये ज़्यादा क्लोज आ जाएगा तब देखेंगे उसको अभी पहले जा रहे हैं आगे हमारे और एक सफारी है सो दिस इज़ द व्यू गाइस फिलहाल अभी हम लोग काजीरंगा के अंदर हैं जीप सफारी कर रहे हैं तो देख रहे हैं क्या क्या देखने को मिल रहा है तो बहुत अच्छा चीज़ देखने को मिल रहा है लेकिन अच्छी तरह शॉट नहीं ले पा रहे कोई बात नहीं अभी जा रहे हैं देखते हैं क्या ये तो बाघ असुरा बाकी मैंने शिकार कर पास मैंने निजर नख तो क्लीन कर तो अभी जस्ट हम रुके एक व्यू पॉइंट पे यहाँ पे व्यू पॉइंट बहुत ही अमेजिंग है और यहाँ पे एक बहुत ही झरना है और वहाँ पे एक राइनो है जो गोप्रो में नहीं दिखेगा और हाँ बहुत अच्छा लगा आके यहाँ पे सो और थोड़ी देर साइट सीइंग के बाद हम गए काजीरंगा नेशनल पार्क से बाहर क्योंकि हमें करना था ट्रैकिंग
सो फाइनली हम लोग ट्रैकिंग एरिया में आ चुके हैं और हमको एक पहाड़ चढ़ना है. ये पहाड़, दिस इज़ द माउंटेन. और हमको ये स्टिक भी मिला है जिससे सहारे हम ऊपर जाएंगे, क्योंकि मुझे मैंने बोला था मुझे नहीं चाहिए, बट भैया बोल ले ले क्योंकि ऊपर जाने में बहुत दिक्कत होती है, स्टिफ है बहुत. सो अभी हम लोग ऊपर जाएंगे. फिर अभी ट्रैकिंग होगा 3 घंटे का, तो पहले वो कर लेते और उसके बाद देखते हैं बाकी प्लान्स क्या है. हमारे विलेज का नाम, विलेज का नाम क्या मुझे पता नहीं, चंद्र सिंह रोंगपी विलेज का नाम. डिस्ट्रिक्ट कार्बियांगलोंग. कार्बियांगलोंग में पड़ता है ये. अच्छा अच्छा. सो अभी ये कितने घंटे का है? 3 घंटे का. 3 आवर्स. 3 आवर्स ना, बहुत बहुत लंबा है क्या है? लंबा है. अच्छा ठीक है, चलते चलिए. बहुत ही डिफिकल्ट ट्रैक है, जस्ट इतना उठा अभी से थक गया. तो आगे बहुत लोग जा रहे हैं, सो उनके साथ जाते हैं. लेट्स गो. चलो चलो तुम भी चलो. कंधे पे मेरा बस्ता, चला मैं जहाँ ले चला मुझे रास्ता, बूंदों पे नहीं गहरे समंदर पे. ओ, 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 ओ. सो फाइनली 3 घंटा ट्रैक करने के बाद हम आके व्यू पॉइंट पहुँच चुके. जो एक्चुअल व्यू पॉइंट है वो मैं अभी नहीं दिखाऊंगा, वो वहाँ पे है. और वहाँ पे कोई हमारे दोस्त लोग जो हमारे साथ ट्रैकिंग किए थे वो लोग बैठ रहे, सो उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे अब, वो बहुत थक गए. सो वहाँ पे वो चिल कर रहे. हम और एक जगह ढूंढ रहे जो व्यू पॉइंट उससे भी ज़्यादा बेटर हो सकता है या नहीं, बट वो तो दिखाएंगे, पहले और एक जगह ढूंढ लेते. और इसीलिए हम जंगल के बीच में ऐसे जा रहे हैं और देखते हैं और कोई अच्छा व्यू पॉइंट मिले तो वो दिखाएंगे. दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, नजर में ख्वाबों की बिजलियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, हवा के झोंकों के जैसे आजाद रहना सीखो, तुम एक दरिया के जैसे लहरों में बहना सीखो, हर एक लम्हे से तुम मिलो खोले अपनी बाहें, हर एक पल एक नया समा देखें ये निगाहें, जो अपनी आंखों में हैरानियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम. आखिर में तो सब साथ छोड़ के चले जाएंगे, रहेंगे तो सिर्फ यादें. और कुछ ऐसे यादों को बनाने मैं आया था काजीरंगा मेरे दोस्तों के साथ. एंड दिस वॉज माई स्टोरी ऑफ काजीरंगा. तन्हा तन्हा समय रहता था आंखों में सपने, बुनता था फिर लहर उठी तह चला, कुछ डरा सहमा समय, निकल पड़ा नई शहर में, चलता रहा रुकावटों से मैं, ना डरा नई उड़ानों की दिशाओं में, उड़ा उड़ा समय, बढ़ता चला मंजिलों के मैं, करीब आया ऐसा लगा मुझे जैसा नया पुराना सब मैंने भुला दिया, वो जो थी मेरी गलतियां.